बहुत सारे दोस्तों की रिक्वेस्ट आ रही थी कि बोटस्टोन 620 मॉडल का आप एक अच्छा साउंड टेस्ट करके बताइए कि इसमें कितना लाउडनेस देखने को मिलता है, कितना बेस देखने को मिलता है और कितना ट्रेवल देखने को मिलता है। और इसमें जो आपको फ्रंट फायरिंग स्पीकर्स हैं, अगर आप उसको डायरेक्शन को चेंज करते हैं तो क्या उसके साउंड क्वालिटी में फर्क पड़ता है या नहीं। तो आज की वीडियो में आपको पूरा साउंड टेस्ट करके बताएंगे ताकि आपको भी आइडिया लग जाए कि अगर आप ही लेने का प्लान कर रहे हैं तो आपको लेना चाहिए या नहीं। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे लेटेस्ट वीडियोस मिलते रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं साउंड टेस्ट को। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि जब मैं इसका साउंड टेस्ट कर रहा हूं आप अपने हेडफोन्स को प्लग कर लीजिए ताकि तभी आपको साउंड की क्वालिटी का आइडिया लग पाएगा कि कितना आपको पंची बेस, ट्रेवल एंड लाउडनेस देखने को मिलती है बोटस्टोन 620 में। मैंने बोटस्टोन 620 की पहले से यहाँ से वॉल्यूम को फुल कर रखा है और जिस डिवाइस से इसको मैंने कनेक्ट किया उसके वॉल्यूम को भी मैं फुल कर दूंगा ताकि आपको आइडिया लग जाए कि कितनी लाउडनेस आपको देखने को मिल रही है। प्लस इसका मैं एक रोटेशन टेस्ट भी करके दिखाऊंगा ताकि आपको आइडिया लग जाए कि इसमें जो आपको फ्रंट फायरिंग स्पीकर्स मिलते हैं अगर आप उसको रोटेट करते हैं या रोल करते हैं तो साउंड में डिफरेंस आता है या नहीं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं साउंड को प्ले करना। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको आइडिया लग गया होगा कि किस तरीके का साउंड मिलता है आपको बोटस्टोन 620 में। लाउडनेस आपने देख ही होगा, लाउडनेस बहुत एनफ है। प्लस बेस और ट्रेवल भी अच्छा खासा देखने को मिलता है इस 10 वॉट के स्पीकर्स में जो आता है बोटस्टोन 620 मॉडल पे। अगर आपके मन में अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कर सकते हैं, हम उसका जरूर रिप्लाई करेंगे। अगर आपको दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।